हेलो एवरीवन, आप सब कैसे हैं? ये देख लीजिए मेरी बेटी को, फ़ोन अलग देखेगी और उल्टे हाथ से खा रही है मैगी। भाई ये दोनों मेरे बच्चे ना लेफ्टी हैं। ये इसने मेरे से एक बार चिल्ली बनवाया और इस मैडम ने मैगी बनवाया। बताओ, पूरा दिन मेरा किचन में ही रहता है इन दोनों की वजह से। चंगू मंगू, कभी तो ये लड़ते हैं और कभी ये देखो इस मैडम को देखो।